वेट लूज करने की ऐसी रेसिपी जो खाने में है बेहद लजीज। लिया मक्की का आटा, उसमें डाला सब्जियों को काटकर ढेर सारा, इंडियन स्पाइसेस को डालकर किया बैटर तैयार और साथ में डाला बेकिंग पाउडर। तैयार बैटर को किया मफिन कप में सेट। आ रही है क्या रेसिपी पसंद? तो कुछ तो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और प्यारे से कमेंट कीजिए। मफिन्स को किया एयर फ्रायर में एयर फ्राई 190 डिग्री पर 15 मिनट। आप इसे सेक भी सकते हैं तवे पर।